हाय फ्रेंड्स, मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं कि अगर फ्रेंड्स आप इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स वीडियो को डाउनलोड करते हैं और डाउनलोड करने पर है फ्रेंड्स आपको उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, वॉइस नहीं आ रही है फ्रेंड्स, तो क्या करें। जब आप रील्स वीडियो देखते हैं तब तो आपको वहाँ पर रील्स में वॉइस शो होती, वॉइस आती है फ्रेंड्स। बट अगर आप उसको सेव कर लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद आपको है जो वॉइस नहीं आती है आपको। सो फ्रेंड्स, उसे आप प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आप रील्स को कैसे डाउनलोड करेंगे, इसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। इसके लिए डायरेक्ट आपको यहाँ पर शेयर का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऐड रील टू योर स्टोरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद है फ्रेंड्स, यहाँ से है इसको आपको यहाँ पर जूम कर लेना है। जूम भी कर सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर आप ऐसे भी डाउनलोड करना है तो कर सकते हैं। जूम करके आपको उसको ऐसे कर लेना है। उसके बाद है फ्रेंड्स, आपको इसे सेव करना है। उसके पहले आपको देख लेना है यहाँ पर जो ए लिखा हुआ होता है, इसके पहले आपको स्पीकर का ऑप्शन शो होता है। अगर यहाँ से ये ऑफ़ है फ्रेंड्स, अगर आप ये ऑफ़ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच में एक लाइन सी आ रही है, तो ये ऑफ़ रहता है ऐसे फ्रेंड्स स्पीकर। अगर ये ऑफ़ है वॉल्यूम का ऑप्शन, तो आपको इसे ऑन कर लेना है। अगर ये ऑफ़ रहता है तो वॉइस नहीं आती है वीडियोस में, रील्स में, तो इसे आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। क्लिक करके इसको यहाँ से देख लेना है। उसके बाद 3 लाइन पे क्लिक करके और यहाँ से सेव का ऑप्शन मिल जाता है फ्रेंड्स। यहाँ पर 3 लाइन पे क्लिक करेंगे, सेव का ऑप्शन मिल जाता है। सेव पे क्लिक करके और आप है जो गैलरी में डाउनलोड कर सकते हैं, सेव हो जाएगी। सो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी रील्स वीडियो को गैलरी में डाउनलोड कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। और अगर फिर भी है आपको ये नहीं हो रहे फ्रेंड्स रील्स का, जो फिर भी अगर वॉल्यूम नहीं आ रही है, सो आपको क्या करना है, जिस भी रील्स वीडियो को डाउनलोड करना है उसकी यहाँ से कॉपी लिंक कर लेना है। 3 लाइन पे जाके और यहाँ से कॉपी लिंक कर लेना है। कॉपी लिंक करने के बाद अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च बार में सर्च कर देना है फ्रेंड्स इंस्टाग्राम स्टोरी सेवर या फिर इंस्टाग्राम रील सेवर। यहाँ पर आपको ये सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद है फ्रेंड्स आपको लिंक मिल जाएगी फर्स्ट में, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको पेस्ट रील्स लिंक का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर टैप करके और पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से पेस्ट कर देना है और डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो ये रील्स वीडियो जो आपने जिसकी भी लिंक कॉपी की थी वो डाउनलोड हो जाएगी फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड वीडियो का ऑप्शन आ गया है, इस पर क्लिक करके और यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और वो गैलरी में डाउनलोड हो जाएगी विथ म्यूज़िक के साथ। सो इस तरीके से फ्रेंड्स आप रील्स वीडियो को वॉइस के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।